एक महीने इंतजार करवाएं, एक महीने नहीं 15 दिन तो करवाइबे किए हैं। हाँ, थोड़ा बजट का फोन था। और आपके आने से पहले हम आपका सामान इधर रख दिए हैं, क्योंकि आप मुझे 2 बार फ़ोन किए कि भैया आज मैं आने वाला हूँ। हाँ, ठीक है, आने से पहले मैं आपका सामान रख दिया हूँ कि आप अपना सामान मिला लीजिए। ठीक है, कोटेशन लाए हैं? अब नहीं लाए तो किन का कोटेशन निकाल दिए, किन के में क्या क्या लगा है। कहाँ रह गए थे 10 दिनों तक? बस एक छुट्टी पे चले। ये आपका कोटेशन है, ठीक है। इसमें क्या क्या लिखा है? इंटेल कोर i7 गीगाबाइट का बी सीरीज का मदरबोर्ड, 650 वाट पावर सप्लाई प्लस 1 TB XPG का SSD, UCL की रैम 16 GB। इसके साथ में तो मॉनिटर नहीं है, और MSI का 1650 4 GB ग्राफिक कार्ड, और साथ में आपका 4 फैन वाला RGB कैबिनेट। ठीक है, इसके साथ में तो आप देख ही रहे हैं भैया का सिस्टम हम लोग असेंबल करने वाले हैं, और साथ में भाई आप भी आ गए तो आपके सिस्टम में हम 10 मिनट रुक जाते हैं, तो लड़का रहा है तो आपका सिस्टम कर देंगे। A few minutes later.